तो फ्रेंड अभी हम पानी भरने आ रखे हैं एबीसी कैंप से, और ये हमारे इंदर भाई पानी भर रहे हैं यहाँ पे। ये देखिए पानी एक जार में पानी भर लिया है, एक भरने वाला है अभी। और ये पीछे का नज़ारा, ये छोटा छंगुच और ये बड़ा छंगुच, और उसके बाद है नंदा कोट, नंदा भनार, रसवाधुरा, दानूधुरा और लमचीर। आप देख सकते हैं लमचीर। और ये नीचे ये नंदा कोट बेस कैंप, और ये नीचे पिंडारी ग्लेशियर। और अभी पानी भर गया हमारा यहाँ पे। हमने अभी एक छोटा सा धारा लगा रखा है यहाँ पे, पाइप मिल गया था हमको यहाँ पे पुराना। ये पानी भर रहे हैं हम। अब उन्होंने उठा लिया, इंदर ने उठा लिया, चलने को तैयार हैं ये। तो गाइज गुड मॉर्निंग। तो आज हम जा रहे हैं लोड फेरी के लिए और रोप फिक्स करने के लिए ट्रेल पास वॉल पे। और ये हमारे सभी मेंबर। गाइस आप देख सकते हैं यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा बर्फ़बारी हो रही है। यहाँ पे ऊपर से लांच भी आ रहे और बर्फ़बारी भी हो रही है यहाँ पे। बहुत ही खतरनाक हो रखा सीन यहाँ पे। तो देखिए बहुत बढ़िया, नाइस।